अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? अच्छा, ये मियाँ वाली दरिया सिंध का किनारा बल्लो खैल एरिया है। इ'यां मैं थोड़ी देर वास्ते बाहर निकला तो सामने मैं कदें दिखा अज के हालात इन दरिया ते बिल्कुल पुरसकून जगह। इतने तो सिर्फ परिंदे मेरे बिच नज़र आते पैन। ये परिंदे खेलते कुदते वधन ते अपनी जिंदगी इंजॉय करेंदे पैन। इंसान का तो इतने फिलहाल तक कोई नहीं, क्योंकि कम का टाइम है। इधर दरिया सिंध आई, पिछे बल्लो खैल की सारी आबादी कच्चा रास्ता रहा भी है। दरिया सिंध बल्लो खैल एक तफसीली ब्लॉग बनाना है। इतने तो लोगों के रोने वाला रिहायश वगैरह मियाँ वाली की तारीख वगैरह काफ़ी दोस्तों के मैसेज वगैरह आते पे कि मियाँ वाली की मुकम्मल तारीख से बढ़ाओ, क्योंकि अस मियाँ वाली के ब्लॉग बनाते पे हाँ कि भाई मियाँ वाली की ना कंप्लीट एक तारीख बायोग्राफी उसकी हिस्ट्री सारिया चीज़ा होनिया चाहिए। तो उससे इंशाल्लाह बरसा फिलहाल तो मैं इं बस बाहर निकला तो मैं आखा चलो कोई थोड़ा बहुत तो कुछ शेयर करके ना, दो चार परिंदे शेयर करके ना, क्योंकि नवंबर है। इस वजह तो सूरज बहुत कम है, घट है, उसकी तपश सूरज की वो कोनी। तो हर चीज़ इंजॉय करने वाले उससे मूड एक रोमांटिक मूड है, परिंदा था अपना एक मूड होंगे। तो उम्मीद है तो मेरी ये वीडियो पसंद आ सी। तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कराए। नैक्सट इंशाल्लाह ना मियाँ वाली की बायोग्राफी से वीडियो बनाने आ इंशाल्लाह तफसील नाल। असल क्योंकि तुम पता उसी जॉब के नाल थोड़ा बहुत व्लॉगिंग का काम, तो टाइम की थोड़ी जी कमी होंगी है एडिटिंग वगैरह की। तो इंशाल्लाह नैक्सट करें कुछ ना कुछ थोड़ी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो वीडियो नाल जुड़े रहो है। थैंक यू जी, शुक्रिया।